रोज़ा बस 2020। इशू था इसमें कि चाबी स्विच ऑफ करने पर इंजन जो है ना इसका ऑफ नहीं था हो रहा। ये जो मोटर है इसकी ये वाली ख़राब है। इसकी लोकेशन ये है, सामने वाली जो ग्रिल है ये उतारें और इसके नीचे इधर इसकी लोकेशन है ये वाली 24 वोल्ट है, सही है। और ये वाली वायर है इसकी, ये स्विच ऑन करने पे बाहर निकलेगी और स्विच ऑफ करने पे अंदर चली जाएगी। इस तरह से ये काम करती है। और ये वाली ख़राब थी, सोचा ये बता दूं। इंटरनेट पे मुझे यूट्यूब पे ऐसी वीडियो नहीं थी मिली, सोचा ये बना के डाल दूं।